हेलो डियर फ्रेंड्स, तो कैसे आप सब। आज हम बात करेंगे टॉरेक्स कफ सिरप के बारे में। मैन्युफैक्चरिंग की बात करें तो इस सिरप को टॉर्क फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाया जाता है। कॉम्पोजिशन की बात करें तो इसमें हाइड्रोल क्लोराइड 12.5 mg, टर्पिन हाइड्रेट 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड 125 mg और सोडियम सिट्रेट 55 mg डाला गया है। मुख्यतः इसका इस्तेमाल ड्राई कफ, स्मोकर कफ, वूपिंग कफ और क्लोनिक कफ के लिए किया जाता है। यूजेस के बात करें तो दोस्तों, अगर आपको बहुत लंबी खांसी हो रही हो, गले से बलगम आ रहा हो, खांसते खांसते छाती में दर्द हो गया हो, तो आप इसको ले सकते हैं। सुबह शाम 2-2 चम्मच करके दिन में 2 बार। कोई भी दवा लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। धन्यवाद दोस्तों। टॉरेक्स, अलविदा खांसी।